अपने शरीर की इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए आज हम बनाएंगे इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक। ये ड्रिंक आप आसानी से अपने घर पर बना सकते हैं और ये हेल्दी के साथ साथ टेस्टी भी है और आपको हर तरह के कोल्ड फ्लू से बचाने में हेल्पफुल है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं हमारा मैजिकल इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक। तो चलिए हमारा इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक बनाना शुरू करते हैं। इस मैजिकल जिंजर वाटर ड्रिंक के लिए मैंने एक पतीले को गैस पे रख दिया है। अब सबसे पहले हम इसमें 1 ग्लास पानी डाल देते हैं। तो यहाँ मैंने ये 1 ग्लास पानी ले लिया है और अब गैस को ऑन कर देते हैं। हमें सबसे पहले इस पानी को उबालना है। पानी में उबाल आ चुका है। अब हम इसमें अदरक डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने आधा इंच अदरक के टुकड़े को छील करके काट करके ले लिया है, उसे डाल देते हैं। और अब हम इसकी फ्लेम लो कर देंगे और इसे ढक करके 5 से 6 मिनट के लिए उबालेंगे। फ्लेम को हमें मीडियम ही रखना है। लगभग 6 मिनट हो चुके हैं। चलिए अब चेक कर लेते हैं। अब गैस को बंद कर देंगे और इसे अच्छी तरह से ठंडा होने देंगे। अदरक को वैसे तो हम अपने रेगुलर मसालों में यूज करते ही हैं, पर अदरक के पानी के बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स हैं। अदरक में मौजूद एंटीबैक्टीरियल, एंटी फंगल प्रॉपर्टीज हमारे शरीर को हेल्दी रखते हैं। ये ब्लड सर्कुलेशन को इम्प्रूव करता है क्योंकि जिंजर में मैग्नीशियम, जिंक और पोटेशियम होता है। अदरक का रेगुलर यूज करने से हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम, हार्ट, रेस्पिरेटरी सिस्टम सब अच्छा रहता है, हेल्दी रहता है। साथ ही ये हमारे वेट लॉस में भी हेल्प करता है क्योंकि अदरक में बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं। तो अदरक का रेगुलर यूज करने से हमारा इम्यून सिस्टम स्ट्रांग रहता है, जो हमें हर तरह के फ्लू, कोल्ड, कफ से भी दूर रखता है। तो यहाँ ये पानी पूरी तरह से ठंडा हो गया है। अब सबसे पहले हमें इसे छानना होगा। तो यहाँ हमने पानी को अच्छे से छान लिया है। अब हम एक ग्लास लेंगे और उसमें ये पानी डाल देंगे। अब हम इसमें 1 चम्मच हनी डालेंगे। मैंने यहाँ पर ऑर्गेनिक हनी लिया है, आप किसी भी ब्रांड का हनी ले सकते हैं। अब इसमें यहाँ पर मैंने 2-3 स्लाइस ली हैं नींबू की, उसे डालेंगे। नींबू विटामिन सी का रिच सोर्स होता है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। साथ ही इसमें थोड़ा सा ऊपर से काली मिर्च का पाउडर डालेंगे। ये काली मिर्च हमारे रोज के खाने का टेस्ट तो बढ़ाती ही है, साथ ही इसके बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स भी हैं। अब लास्ट में यहाँ पर मैंने इससे नींबू की स्लाइस से इस तरह से गार्निश किया है। तो लीजिए, हमारा मैजिकल जिंजर वाटर ड्रिंक सर्व करने के लिए एकदम रेडी है। ये बहुत हेल्दी होता है, इसे आप अपनी डेली डाइट में जरूर शामिल कीजिए। ये हमारे इम्यून सिस्टम को बहुत स्ट्रॉन्ग बनाता है। तो देखा आपने, आज हमने घर पर रखी हुई चीजों से ही कितना हेल्दी ड्रिंक बनाया, और वो भी कितने आसान तरीके से। इसे बनाना आसान जरूर है, पर इसके बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स हैं। तो इसे आप अपने घर पर जरूर ट्राई कीजिए। ये आपकी इम्यूनिटी को इतना स्ट्रॉन्ग बना देगा कि आपकी बॉडी हर तरह के वायरस से लड़ सकती है। तो यदि आपको आज का वीडियो अच्छा लगा है तो इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।